नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों, आज हम बना रहे हैं सर्दी जुकाम और खांसी से लड़ने वाला बहुत ही इफ़ेक्टिव काढ़ा। और ये आपको सर्दी में होने वाले बुखार से बचाएगा। और साथ ही साथ में जब भी हमारा गला ख़राब हो जाता है, नाक बंद हो जाती है, तो ये तुरंत ही खोलने में कारगर काढ़ा है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक गैस पे पतीला टिका दिया और इसके अंदर मैंने डाल दिया है 300 से 400 ml पानी। इस पानी को हमें 1/4 रखना है लास्ट तक। तो जैसे आपने 400 ml पानी लिया है तो हमें 100 ml पानी रखना है। सबसे पहले हम इसके अंदर डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। तो मैंने 8 से 10 पीस काली मिर्च को कूट करके और इस तरह से उसका पाउडर बना लिया था। काली मिर्च दोस्तों हमारे गले की खराश को तो मिटाता ही है, साथ में हमारे शरीर को बहुत ही गर्मी मिलती है। तो दूसरी नंबर पे हम डालेंगे लौंग और इलायची। तो मैंने 6 से 7 पीस लौंग और 3 से 4 पीस इलायची लिए हैं और इसको भी मैंने पानी में डाल दिया है, उबलते हुए पानी में। और इससे भी लौंग जो है वो हमारे गले के दर्द को कम करता है। आपको पता है जब हमारे दांतों में दर्द होता है तो हम लौंग के तेल का यूज करते हैं। ठीक उसी तरह से लौंग हमारे गले की दर्द को भी मिटाता है और खांसी और कफ को निकालने में बहुत ही सहायक होता है। तीसरे नंबर पे हम डालेंगे अजवाइन। अजवाइन शरीर में हीट तो प्रदान करती है, जो गले की खराश है, जो खांसी है, उसको भी ये मिटाती है। अब हम यहाँ पे डालेंगे दोस्तों मरेठी। मरेठी आप जानते हैं बचपन में जब हमारा गला ख़राब हो जाता था तो हमारे माता पिता हमें पान के अंदर मरेठी डाल करके खिलाते थे। मरेठी बहुत ही कारगर सिद्ध होती है, बहुत इफेक्टिव होती है गले में खांसी को लेकर के, कफ को लेकर के जो जमी हुई बलगम होती है ना, उसको भी ये मरेठी जो है वो उखाड़ फेंकती है। तो आप मरेठी काढ़े के अंदर ज़रूर मिलाएं। और जो मोस्टली इंग्रेडिएंट्स है वो है हल्दी। तो कच्ची हल्दी का प्रयोग ज़रूर करें इस काढ़े के अंदर। तो यहाँ पे मैंने एक छोटी सी हल्दी के गांठिए को इस तरह से कद्दूकस कर लिया है और इसको भी मैंने काढ़े के अंदर डाल दिया है। कच्ची हल्दी एंटीबायोटिक होती है दोस्तों, और ये बहुत ही इफेक्टिव होती है खांसी और कफ को दूर करने के लिए। साथ में जो वायरल होती है सर्दी की, वो भी इससे नहीं आती है, दूर रहती है, शरीर को हीट प्रदान करती है। और अब है ये बहुत ही अहम इंग्रेडिएंट्स, तुलसी के पत्ते। दोस्तों तुलसी के पत्ते तो हम एक तुलसी का पत्ता अगर जो नित्य निरंतर लेता है मुंह के अंदर, उसको तो बुखार वायरल का आता ही नहीं है। तो ज़रूर आप इस काढ़े के अंदर 8 से 10 पीस तुलसी के पत्ते डाल करके उनको भी बॉईल करें। तुलसी के अंदर तो बहुत सारी एनर्जी होती है जो हमारी खांसी कफ को तुरंत निकाल देती है और हमें राहत मिलती है। अब हम डालेंगे लास्ट जो इंग्रेडिएंट है वो है गुड़। और गुड़ के बाद हम डालेंगे इसके अंदर अदरक। तो आप अदरक को, आपको पता है जब भी आपको कोई दिक्कत हो तो अदरक का सेवन ज़रूर करें। यहाँ पे मैंने एक गुड़ को छोटे छोटे टुकड़े कर लिए और इसके अंदर काढ़े के अंदर मैंने डाल दिया है। गुड़ दोस्तों शरीर को हीट प्रदान करता है, साथ में जो कफ होते हैं ना उनको पिघला देता है। जैसे बर्फ़ को गर्म तवे पे रख देते हैं वो पिघलने लगती है ना, ठीक वैसे ही इस काढ़े को टेस्टी तो बनाता ही है गुड़, और कफ को निकालने में बहुत ही अहम भूमिका निभाता है। और लास्ट में मैंने डाल दिया है अदरक को थोड़ा कद्दूकस करके, मैंने एक अदरक का टुकड़ा डाल दिया है। अब सभी को हम लगभग 10 से 15 मिनट तक हाई गैस पे पकाते हैं और आप देख सकते हो काढ़ा जो है अच्छे से उबाल आ रहा है। जब इसका 1/4 पार्ट रह जाता है तो हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। तो अभी आप देख सकते हो दोस्तों इसका जो पानी है वो जल चुका है। 3/3 पानी जल गया और 1/3 हिस्सा इसका रहा है। अब थोड़ा सा ठंडा करने के बाद हम इसको छान लेते हैं और ये हमारा बहुमूल्य काढ़ा बन कर के तैयार हो गया। ये काढ़ा बिल्कुल भी साइड इफ़ेक्ट नहीं करता। इसकी खास बात ये है कि ये घर पे बना हुआ है और ये बिल्कुल भी साइड इफ़ेक्ट नहीं करता। अगर हम छोटे बच्चों को, एकदम नन्हे मुन्ने बच्चों को जो 1 साल के हैं उनको दे रहे हैं तो 1/4 चम्मच हम उन्हें सुबह और शाम दे सकते हैं। और अगर 4 से 5 साल के बच्चों को दे रहे हैं तो आधा चम्मच, और बड़े लोगों को हम ले रहे हैं तो हम 1 चम्मच का सेवन करेंगे। ये काढ़ा बहुत ही कारगर है, बहुत इफ़ेक्टिव है और सर्दी खांसी में हमें तुरंत राहत देता है। इसलिए दोस्तों इस काढ़े को घर पे ज़रूर बनाएं और
अजवाइन से बना हुआ काढ़ा ये, क्योंकि अजवाइन एंटीबायोटिक तो होती ही है, साथ में एंटी इन्फ्लेमेटरी भी होती है, जो सर्दी की जकड़न और गले में कफ और खराश को बिल्कुल से मिटा देती है। तो आज की हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें और शेयर करें उन लोगों तक जो सर्दी खांसी से परेशान हैं। आज की वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू।